इस 45,000 के 5 स्टार एसी में हिताची कंपनी वो चीज़ नहीं दे पाई आजकल जो छोटी-छोटी कंपनियाँ 20 से 25,000 रुपए में देती है। हाँ, जंग से बचाने वाली वो कोटिंग जो आजकल 25,000 रुपए वाले एसी में भी आती है। 1 साल पुराने हिताची के एसी के कॉपर पाइप पे इतनी ज़्यादा जंग लग चुकी है कि लग रहा है कि कुछ दिनों बाद इसमें से गैस लीकेज होगी ही होगी। 45,000 का 5 स्टार एसी कस्टमर किस्मत पे भरोसा करके नहीं लेता, बल्कि कंपनी पर भरोसा करके लेता है। ज़्यादा पैसे देकर कस्टमर अच्छी चीज़ इसलिए खरीदता है ताकि 10 से 15 साल परेशान ना होना पड़े। फिर उसी चीज़ में 3 से 4 साल में प्रॉब्लम आ जाती है तो क्या कस्टमर का दिल नहीं टूटता? बाहर से चमचमाता हुआ यह एसी दिन पर दिन उतना ही अंदर से खोखला होता जा रहा है। क्या कस्टमर कभी इस ब्रांड का सामान दोबारा खरीदेगा? कभी नहीं।